ये वीडियो आपके लिए है। तुम्हारे बाद बद किरदार हो गए हम, तुम्हारे बाद फ़लाँ फ़लाँ से रब्ता किया। क्यों तेरी हसरत है हर ख्वाहिश से बढ़कर मुझे। रात पढ़े हैं मैंने तेरे पुराने मैसेज, हाय वो दिन मेरी नादानी के। अब हम दुनिया से कहीं दूर खोए खोए से रहते हैं। उससे जुदा होने के बाद तबीयत ख़राब रहने लगी है अक्सर।